हेलो फ्रेंड्स, मैं आज आपको लेके आई हूँ मेरे अपनी फार्म में। पिछली बार भी हम आए थे, तब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो कचरी की बेल है, यहाँ पे मतीरे, चिवड़े या कचरी लगी हुई है। ये कच्ची थी और अब देखिए फ्रेंड्स, ये पक गई है। वाओ फ्रेंड्स, अनबिलीवेबल! मुझे खुद को यकीन नहीं हो रहा कि ऐसे पक गई है, वो भी इतनी अच्छे से। वाओ फ्रेंड्स, इसका क्या स्वाद होता है, क्या ये खाने में अच्छी होती है? आपको पता है, ये बहुत ही टेस्टी होती है। इसका स्वाद बहुत ही बेहतरीन होता है और ये जब पक जाती है तो ये अपने आप बेल को छोड़ती है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे बहुत सारी कचरियाँ लगी हुई हैं, बहुत सारे चिबड़े लगे हुए मतीरे। देखिए फ्रेंड्स, और ये बहुत ही मीठे और बहुत ही स्वादिष्ट होते हैं फ्रेंड्स। वाओ! अभी फ्रेंड्स हम इसको घर जाके काट के खाएंगे। मुझे तो ये बहुत ही ज़्यादा पसंद है। क्या स्वाद होता है इसका, बहुत ही खट्टा, बहुत ही मीठा और बहुत ही टेस्टी होता है फ्रेंड्स।